स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हुपिंग कफ। इसके जो ऑब्जेक्ट्स हैं जो हम सीखेंगे, इसके क्या मकासद हैं, इसमें हम सीखेंगे कि हुपिंग कफ होती क्या है, काली खांसी क्या वजूहात, अलामात और पेचीदगियाँ यानी कॉम्प्लिकेशन एंड नर्सिंग मैनेजमेंट एंड रोकथाम और उसके इलाज। अब आ जाते हैं काली खांसी होती क्या है, हुपिंग कफ क्या है। काली खांसी जिसे हम पेटूटस भी कहते हैं, सांस की एक बहुत ही ख़तरनाक और मतअद्दी बीमारी है। और जब ये किसी को हुपिंग कफ होती है तो इसमें जो सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। अब इसकी जो वजूहात हैं, बैक्टीरिया की एक ख़ास किस्म जिसे ब्रॉड डेटेला पेटूटस कहते हैं। अब इसमें जो है स्टूडेंट्स, वो एक तो जो है सीपीटी से होने वाला मसले हैं और एक जो है मुतासरा शख्स से, हम मुतासरा शख्स से बात करेंगे कि एक से दूसरे को हो जाना, ठीक है। और फिर जो दूसरा इसका है वो है साइन सिम्टम्स। तो साइन सिम्टम्स जो हैं वो बहुत अहम होते हैं कि क्या क्या इसमें हो सकता है। तो इसमें जो है स्टूडेंट्स, इसमें बहुत ज़्यादा जो है नाक बहती है, सुर्ख और लाल आंखें हो जाती हैं, गले में खराश होती है, हल्का बुखार होता है और एपनिया होता है। अब नेक्स्ट आ जाता है, नेक्स्ट इसका जो है वो है कॉम्प्लिकेशन। नवज़ीदा बच्चों में पेटूटस अक्सर बहुत ज़्यादा शदीद होता है। न्यूबॉर्न में बड़ों की बनिस्बत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन होने के इम्कानात होते हैं। पेटूटस की सबसे आम कॉम्प्लिकेशन बैक्टीरियल नमूनिया होता है। फिर इसमें जो है और पेचीदगियों में दौरे, झटके, दिमाग की सोजिश और मौत भी हो सकती है। फिर आ जाती है नर्सिंग इंटरवेंशन। तो नर्सिंग इंटरवेंशन में जो स्टूडेंट हम करेंगे, उसमें हेल्थ एजुकेट करेंगे, ब्रीथिंग एक्सरसाइजेस करवाएंगे और समटाइम मेडिकेशन भी देनी पड़ सकती है और जो है फिज़ियोथेरेपी भी करवाएंगे, तो चेस्ट फिज़ियोथेरेपी करवाएंगे इसमें। और ये आपके सामने एक पिक आ रही है कि इसमें देखिए आप किस तरीके से लंग्स जो हैं वो अफेक्टेड हुए हैं और ब्रोंकियल्स को भी किस तरीके से, मतलब ये बहुत इन्फ्लामेशन हुई है और बैक्टीरिया को आप देख रहे हैं कि किस तरीके से जो है ये ऑललाई तक भी ये पहुंच रहे हैं। फिर आज इसका है कि आप होम रेमेडीज़ काली खांसी का घरेलू टोटकों से कैसे ठीक कर सकते हैं। तो घरेलू टोटके अक्सर बहुत कारआमद साबित होते हैं। मेडिकेशन के साथ साथ हम घरेलू टोटके भी करते हैं, तो उससे भी काफ़ी रिलीफ मिलता है। तो इसमें सबसे पहले जो है वो हनी आ जाता है, शहद से करते हैं इलाज, अदरक से करते हैं। नीम गर्म पानी में शहद और अदरक का कहवा बनाकर जड़ी बूटियाँ कुछ मिलाकर, रोज़मेरी, पुदीना और उसे गार्गल्स करते हैं। और बाज़ औक़ात जो है ना ये जो है वो कोल्ड भी हम कर सकते हैं। फिर और इसकी रोकथाम के लिए जो है, काली खांसी की रोकथाम के लिए इंजेक्शन लगवाए जाते हैं DTAP का और TDAP का। ये वैक्सीनेशन जो है ये जो है तशन्नुस से और खुनाक से भी तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करती हैं। तो इसमें जो है सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि DTA और TDA की वैक्सीनेशन जो है अगर 3rd ट्राइमेस्टर में औरत को लगा दी जाए तो बेबी को काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ मिल जाता है। फिर ये 4-6 मतलब ये 2 से 4-6 महीने में इसकी 3 डोजेज़, फिर 18 और 15 महीने में ये लगाया जाता है और ये फिर 10 साल की उम्र में भी लगा सकते हैं, बालिग होने तक।